नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है राजू बाइक मैकेनिक यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों मेरे पास हीरो HF डीलक्स बाइक आई है। ये 2019 मॉडल बाइक है। इस बाइक के अंदर इंजन में जो प्रॉब्लम है, जो साउंड है, इसका साउंड बहुत ख़राब है। इस किलोमीटर तो बाइक चली है बहुत कम, कंपनी से निकलने के बाद बहुत कम किलोमीटर चली है। उसके बाद हमारी इंजन का कोई भी काम नहीं है। तो इसमें इंजन के अंदर साउंड है वो बहुत ख़राब साउंड है। वो आपको मैं अभी चेक कराऊंगा। पहले मैं किलोमीटर वगैरह वो सब आपको दिखा देता हूँ। स्टार्ट करके साउंड है वो भी मैं इसको चेक कराऊंगा। दोस्तों वीडियो को एंड तक बने रहे। तो चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद है वीडियो लाइक कर देना, शेयर कर देना। तो दोस्तों मैं इस बाइक का आपको साउंड वो चेक कराऊंगा। तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे को बताना इस चीज़ में, इस इंजन के अंदर किस चीज़ का साउंड आ रहा है। तो मैंने इस बाइक का कंफर्म कर लिया। तो आपको इसे स्टार्ट करके बाइक का साउंड है वो आपको क्लियर आपको सुना देता हूँ किस चीज़ का। तो मेरे को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना किस चीज़ साउंड। मैकेनिक बाइक बता सकता है, कोई भी नहीं बता सकते। अगर किसी को जानकारी है वो मेरे को कमेंट जरूर करे इस चीज़ का साउंड है। तो मैं आपको इसको साउंड है वो आपको स्टार्ट करके चेक करवा देता हूँ एक बार। तो दोस्तों ये हीरो HF डीलक्स बाइक है, 2019 मॉडल बाइक है। तो इस कंपनी के निकलने के बाद इस बाइक का इंजन का कोई भी काम है नहीं। तो ये मेरे पास बाइक लेके आए कस्टमर, कहने का इसका इंजन का बहुत साउंड एकदम इसका साउंड आने लगे। तो इसके किलोमीटर की बात करते हैं। इस किलोमीटर इंजन के निकलने के बाद जेन्युइन चला हुआ है और 17,282 किलोमीटर चला है अभी तक। तो इसके मीटर बैग भी निकले। रेगुलर सर्विस मेरे से हो रहा है। इस बाइक की 2019 मॉडल बाइक है, ये चलती भी बहुत कम है। तो इसका साउंड मैं दिखाऊँ तो आपकी साउंड बहुत ही खराब है। तो इसको बाइक को स्टार्ट करते हैं। मतलब बाइक स्टार्ट करने के लिए यहाँ पे इग्निशन स्विच इसको ऑन करते हैं। और ये किक स्टार्ट बाइक का, सेल्फ स्टार्ट भी नहीं है, यहाँ तक सेल्फ का कोई बटन भी नहीं है। तो इसको बाइक को स्टार्ट करते हैं किक से। तो बाइक अभी स्टार्ट है। तो स्लो रेस के अंदर किसी प्रकार का कोई साउंड नहीं आ रहा है। स्लो रेस में तो इसमें साउंड नहीं है किसी प्रकार का। जैसे मैं बाइक के एक्सीलेटर को खींचूंगा तो इसकी और इंजन का साउंड है जो अलग ही साउंड है। तो आपको आराम देखना इस चीज़ का साउंड आ रहा है। तो इस प्रकार से इस बाइक के अंदर साउंड आ रहा है। तो मैंने भी कल ये कन्फर्म कर लिया किस चीज़ का साउंड आ रहा है। मैं इस चीज़ को जो शायद इंजन में साउंड आ रहा है इसको मैं वेट सिलेंडर और दोनों को इसको ओपन करता हूँ, देखते हैं किस चीज़ का साउंड आ रहा है, कौन सा पार्ट इसका खराब है। तो मेरे को कमेंट में जरूर बताए। तो मैं इसका हेड सिलेंडर ओपन कर लेता हूँ, फिर आप देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों इसके हेड सिलेंडर के जो बोल्ट है मैंने खोल लिए। तो इसको बाहर अभी निकालते हैं। तो यहाँ से इसको हेड को पहले बाहर निकाल लेना है। दोस्तों मैंने इसका हार्ड सिलेंडर ओपन कर लिया, इसका हाफ इंजन ओपन कर लिया मैंने। तो ये टाइमिंग चेन वगैरह मैंने सब कुछ निकाल लिया बाहर। और इसका हेड मैंने ओपन कर लिया, ये वाल मैंने खोल लिए। और ये इसका रोकर है और ये इसका सिलेंडर ब्लॉक है, ये इसका पिस्टन है। और ये इसमें टाइमिंग चेन जो छोटा और बड़ा रूलर है। तो इसका छोटे वाला रूलर भी खत्म हो गया, बड़ा रूलर लग रहा है जो सिलेंडर किट में अंदर। तो ये बिल्कुल ये खत्म है, बिल्कुल बिल्कुल यहाँ पर जो लाइन होती है बिल्कुल घिसकी है। तो ये बेकार है, ये नहीं लगेगी इसके अंदर। और ये टाइमिंग चेन भी तो नहीं डालनी पड़ती है। तो मैंने ये खोल के हेड को देखा था, यहाँ पर इसमें किसी प्रकार कोई नॉइस नहीं है। रोकर का जो रूलर बेरिंग होता है ये भी सही है। और ये वाल है, वाल भी कोई दिक्कत नहीं, वाल भी इसकी गाइड है वो भी सही है, लूज नहीं था। देखो साउंड है वो आपको चेक करवा देता हूँ वायर लगा के। कंप्रेसर वगैरह बिल्कुल सही है। ये इसके वाल है जो बिल्कुल सही है, वाल भी कंप्रेसर भी ठीक नहीं है और लूज भी नहीं है गाइड के अंदर। तो उसके बाद हम इसको पिस्टन को चेक करते हैं। पिस्टन पहले जो टॉप 1 टॉप 2 रिंग होता है तो उसको आपको चेक करना है, इसमें लगा के देखना है कितना गैप आ रहा है। तो मैं इसमें एक रिंग को लगा देख रहा हूँ, टॉप 2 रिंग है, इसको अंदर पिस्टन के सिलेंडर ब्लॉक में लगाऊंगा इस तरह से। और फिर इस पिस्टन से इसको नीचे की साइड मूव करूँगा। गैप देखना है इसमें कितना गैप आ रहा है, ये सिलेंडर ब्लॉक के बीच में कर लेना है। यहाँ से इस पिस्टन को बाहर निकालना है। यहाँ पर देख ये पिस्टन है, यहाँ पर ये रिंग का जो होल है, जो यहाँ पर कटिंग बनी होती है रिंग की, ये पर इसमें गैप तो नॉर्मल है, ज़्यादा गैप नहीं है।
तो इस इंजन का साउंड है जो किस चीज़ का साउंड आ रहा था। तो अभी इसमें पिस्टन भी सीज नहीं है, पिस्टन भी बिल्कुल सही है। और पिस्टन को देखते हैं सिलेंडर की ग्लो के अंदर कितना इसमें लूज है। तो ये दबाव हाथ से दाब देने के बाद अंदर की तरफ जा रहा है, तो पिस्टन भी इसमें अंदर मेरे को लगता है लूज नहीं है। बाहर की साइड का ऊपर की साइड में कर लेना, साइड लगता है उस साइड में। यहाँ पे इसका जो पिस्टन का प्ले होता है उसको प्ले चेक करना है, जो केम होती है इसमें कितनी केम, तो इसमें बिल्कुल ही प्ले नहीं है। तो किस चीज़ का साउंड हो सकता है दोस्तों। तो बाकी की मैं इसमें हेड सिलेंडर में कोई किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसमें केम का जो बेरिंग है, वाल कैम होती है, इसका बेरिंग भी ये बिल्कुल सही है, कैम भी कटी हुई नहीं है, तो प्रॉपर सही है। तो मैं अभी आगे का प्रोसेसिंग है जो इसके अंदर जो मेन क्रैंक होती है, तो मैग्नेट साइड में यहाँ से इस साइड से ओपन कर रखा है। तो आप इंजन करने के बाद इस साइड से हम टाइमिंग चेन डालने के लिए ओपन करना पड़ता है, तो इसको क्लीन करता है। और ये उसके बाद में आपको ये सिस्टम है इसका बाकी है जो क्रैंक होती है मेन, इस क्रैंक को साइड प्ले देखते हैं, इसमें साइड प्ले भी बहुत कम है, ज़्यादा प्ले भी नहीं है। ये देखो ज़्यादा प्ले नहीं है, ज़्यादा प्ले होती है इसमें क्रैंक खराब। तो मैं इसको एक बार चेम्बर को ओपन करके देखता हूँ, इसमें क्रैंक में जो बेरिंग कनेक्टिंग बेरिंग होता है उसमें साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो उसको बाहर चेम्बर को ओपन करके देखते हैं, इसको क्रैंक को क्लीन करके फिर देखेंगे क्या दिक्कत है उसकी। क्रैंक का काम करवाना पड़ेगा या इसका पिस्टन बहुत करने से चल जाता है। तो इसमें पिस्टन का भी साउंड नहीं था, तो मैं इसको चेम्बर को बाहर निकाल लेता हूँ, एक बार इसको क्रैंक को ओपन करता हूँ। तो दोस्तों चेसिस से इंजन को बाहर मैंने निकाल लिया, अब इस इंजन को ओपन करती है, सिलेंडर दोनों चैम्बर को अलग करती है यहाँ से। तो फाइनली मैंने दोनों चैनल को ओपन कर लिए, तो क्रैंक गियर बॉक्स को बाहर निकाल लिए। तो ये क्रैंक है। अब इस क्रैंक को किस तरह से चेक करना है, पहले आपको इसे साइड प्ले चेक करना है। इसमें साइड प्ले देखो, यहाँ से पता लगता है कितनी प्ले है। तो इसमें साइड प्ले कम है, साइड प्ले नहीं है। तो उसके बाद आपको करेक्ट का जो कनेक्टिंग पिन बेरिंग होता है इसमें, यहाँ पर इस बेरिंग को चेक कर लेना है। चेक करने का तरीका क्या है, जब भी आपको बाइक का क्रैंक चेक करना होता हो खुद मैकेनिक अपनी शॉप पर, तो आपको क्रैंक को पेट्रोल से या डीजल से पहले क्लीन नहीं करना। जैसे बाइक को खोलते हैं तो ऑयल से लुब्रिकेट होता है, तो जैसे ही आप बाइक पेट्रोल से क्लीन करोगे तो उसमें साउंड आने लगता है। वो ये कनेक्टिंग सेट नया डालने के बाद या किसी आवाज़ चोट मारो उसके ऊपर तो आवाज़ आएगा। तो जब इंजन खोलो तो ऑयल से लुब्रिकेट हो, जैसे बाइक के अंदर ओपन करते हो उसी टाइम में आपको इसको क्रैंक को चेक करना है। तो यहाँ पे इस पर हाथ से इसको चोट लगानी है, तो इसमें अंदर साउंड आएगा। जो बेरिंग खराब हो गया तभी साउंड आएगा, नहीं तो बेरिंग सही हो तो साउंड नहीं आता। इसमें देखते हैं इससे चोट लगा साउंड आ रहा है कि नहीं। ये देखो इसके अंदर अलग से एक साउंड आ रहा है, कहने का मतलब इसका कनेक्टिंग रोड जो बेरिंग पिन और ये तो ये हमारा यह सेट खराब हुआ, तो इसमें अभी क्रैंक का काम करवाएंगे। तो इसे कनेक्टिंग असेंबली है ये पूरा नया डलवाएंगे, पिन और कनेक्टिंग रोड इसका बेरिंग वो नया से डलवाएंगे। इसके वायरिंग वाली फिटिंग काम करवाए इस करेंगे पूरा। ये साइड बेरिंग नए डलवाएंगे इसमें, और हेड का काम होगा। रे पिस्टन बोर कराएंगे, तो इसमें हाफ इंजन का एक बार काम हो गया, तो इसमें 25 नंबर पिस्टन निकला हुआ है। तो अभी उसके बाद मैं इसमें GTP गोड्स का ये पिस्टन मैं डालता हूँ इस बाइक के अंदर, या मैं दूसरा उषा कंपनी का पिस्टन डालता हूँ, ज़्यादातर दोनों ये कंपनी डालता हूँ मैं। तो ये रियो होंडा जेनी GTP गोड्स का पिस्टन है, 50 नंबर पिस्टन है, मतलब ये 50 नंबर पिस्टन। इसको बोर कराऊंगा बोरिंग वाले से। और ये उषा कंपनी की वाल है, ये वाल लगाऊंगा। तो अभी इसमें बोरिंग वाले के पास लेके जाता हूँ, खराद वाले के पास, उससे क्रैंक को सिलेंडर और हेड का काम करवा के लेता हूँ। फिर आपको आगे प्रोसेसिंग है मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। वीडियो को एंड तक बने ना दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना दोस्तों। मैंने खराद वाले से इसका पार्ट इंजन का पार्ट्स का काम करवा लिया। ये हेड है और हेड के जो बाल है इस बाल को मैंने क्रेन करवा लिया। ये सिलेंडर ब्लॉक है, इस सिलेंडर ब्लॉक हमारे को इसमें 50 नंबर पिस्टन को बोर करवाए है। और ये क्रैंक है, और इस क्रैंक में ये कनेक्टिंग रोड नया लगवाया है पूरा सेट। और ये साइड बेरिंग है 63 नंबर, ये बेरिंग नया लगवाया है मैंने। तो इसमें ये क्लच प्लेट है, ये क्लच प्लेट मैं पुरानी बार रख रहा हूँ, ये इसमें 10 दिन पहले डाली थी, इसमें 700-800 किलोमीटर चली है, मैंने नए नहीं लगाऊंगा। तो ये इसका बाल है हेड के, ये बाल मैंने नए लगाए। और अभी इसको इंजन को फिटिंग करेंगे। तो सबसे पहले मैं इंजन को अच्छे यहाँ पर क्लीन करके सारा पार्ट जितना भी इंजन में फिटिंग होने वाला पार्ट है वो यहाँ पर लगा रखा है मैंने। तो इसका जो लेफ्ट साइड का चैम्बर है मेन साइड का, ये मैंने क्लीन करके यहाँ पर लगाया। तो जब भी मैं इंजन का बाइक पार्ट्स इंजन जब भी फिटिंग करता हूँ तो इसको अच्छे से क्लीन करता हूँ सारा पार्ट्स है यहाँ पर। और दूसरी साइड का ये चैम्बर है,
राइट साइड का, वो क्लच साइड में होता है। ये भी मैंने क्लीन करके यहाँ पे पूरा पार्ट्स इंजन का जितना भी है मैंने लगा रखे। तो ये इसका सारा ये जेन्युइन पार्ट्स पड़ा है, ये पैकिंग किट और प्राइमरी गेयर, और ये 17T गरारी, 24T गरारी, और ये 17T है, और ये प्राइमरी गेयर, टाइमिंग चेन में ये गेयर, सारा कुछ मैंने यहाँ पर लगा रहा है। तो अभी इस इंजन को मैं फिटिंग कर रहा हूँ, तो वीडियो को एंड तक बने रहना दोस्तों। वीडियो को करते हैं शुरू। तो फुल इंजन फिटिंग करेंगे अभी।
दोस्तों फाइनली इस बाइक का इंजन मैंने फिटिंग कर दिया है। तो इस बाइक के अंदर मैंने लगा दिए। अब बाइक के इसके अंदर अभी मैं ऑयल डालूंगा, फिर इसका साउंड है वो चेक करेंगे साउंड कैसा बना है। तो इस बाइक के इंजन बनाने के बाद ऑयल मैं डालूंगा। ये कैस्ट्रॉल का है, 20W40 SL ग्रेड है। इसमें ये 900 ml की पैकिंग है। और इस ऑयल को इंजन के अंदर अभी इसमें डालूंगा मैं। इंजन बनाने के बाद मैं कैस्ट्रॉल या वेलो लाइन या 40+ या हीरो इसमें ऑयल में डालता हूँ। तो अब इस इंजन के अंदर मैं कैस्ट्रॉल ऑयल डालूँ, 900 ml की पैकिंग है। तो अभी इंजन के अंदर डालते हैं। चलो दोस्तों फाइनली इस इंजन ऑयल मैंने डाल दिए। अभी इंजन ऑयल का गेज है वो उसको वापस कर सकते हैं इसको, और कपड़े से इसको साफ़ कर लेना। ऐसे ऑयल लगा हुआ है और फिर ये गेज को टाइट कर देना है भाई। तो अभी बाइक को स्टार्ट करते हैं दोस्तों, इसका साउंड देखते हैं। तो इसका साउंड पहले स्टार्ट करने से पहले इसका जो पहले का साउंड था वो मैं आपको साउंड सुना देता हूँ। उसके बाद स्टार्ट करने के बाद नया साउंड है वो दिखाते हैं कि साउंड बने। तो पहले का आपको साउंड इसका सुनो कैसे साउंड है। तो इस प्रकार से पहले का साउंड है। तो अभी का साउंड ये, तो दोस्तों चेक करो कैसा बना है। दोस्तों बाइक को करते हैं स्टार्ट। तो इंजन बनाने के बाद इसके बाद ऑयल डालने के बाद पहले आपको स्टार्ट करके इसे ऑयल सप्लाई चेक कर लेना है, जिससे ऑयल की सप्लाई आ रही है नहीं। यह टेप पर ढक्कन को यहाँ पे खोल लेना है और नीचे की टेप पर ढक्कन और ऊपर के दोनों में ऑयल चेक कर लेना है। ऊपर की ढक्कन में आ रहा है तो दोनों में आएगा, और ऊपर की ढक्कन में नहीं आ रहा नीचे में आता है उसको ऊपर वाले दोनों को इसमें ऑयल पंप की सप्लाई है वो भी चेक कर लेना अच्छे से। फिर बाइक को स्टार्ट करके देख लेना पूरा। तो अभी चलो बाइक को करते हैं, देखते हैं इसका साउंड कैसा बना, नया साउंड इंजन बनाने के बाद। चलो बाइक को करते हैं स्टार्ट। चलो बाइक को करो स्टार्ट। बाइक दोस्तों स्टार्ट है अभी। स्लो रेस में खड़ी है बाइक, किसी प्रकार का नॉइस नहीं है। देखो आपको चेक करवा। तो अभी एक्सीलेटर को खींचेंगे, जैसे कितना साउंड आ रहा है कि नहीं कोई प्रकार का। तो अभी एक्सीलेटर खींच के देखते हैं साउंड आ रहा है कि नहीं। दोस्तों किसी प्रकार कोई नॉइस नहीं, बिल्कुल साइलेंट है, ओरिजिनल साउंड बन गया। तो दोस्तों जेन्युइन पार्ट चला है और क्रैंक का काम मैंने जेन्युइन कराया, इन बेरिंग वगैरह सब पार्ट्स इसके जेन्युइन डाला है। ऑयल भी कैस्ट्रॉल का डाला है दोस्तों। इस तरह से बाइक का इंजन को तो जेन्युइन पार्ट डालना है और इसका अच्छा साउंड बनेगा, किसी प्रकार का नॉइस नहीं। दोस्तों इस प्रकार से मैंने बाइक का इंजन बनाया। तो मेरे वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को पहली बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। जय हिंद।